लगा दें, ये ठीक है। थोड़ा ऐसा कर, वॉल्यूम ऐसा कर दें, और कम और कम और कम, बस चले स्टार्ट करिए। वैसे सैंपल के तौर पे, वैसे ये नहीं, स्टार्ट करिए। मैं आपका टाइम नोट कर रहा हूँ। ऊंचा बोलना है। आप बोलते थे अपने मामला हाल है ना तो पता नहीं जाएगा तो मालिक कहा कि हमारे की प्रैक्टिस बस भाई का देना जितनी भी होगी, लेकिन भाई बात ना हो, एक और बाकी प्रैक्टिस करें। चले सीधे पुत्र जी उस्ताद जी। 4-5 हफ्ते हो गए आपकी दुकान पे गाहक कमी आया जी मैं भी ये सोचा यहीं क्या है, हम क्या बात करेंगे। जब कभी ये आपका मामला हाल है पता नहीं ना तो मुद्दा के में आएगा तो उस्ताद जी सफाई कर देते हैं। सफाई करना पड़ता है। मैं अभी कर देना उस्ताद जी। हाँ जी एक पूरे ना लगता और रात आओ ठीक करना है माइक माइक दे दिया तो मैं सफाई करना रस्सी रेडी रख। मैं अपना सामान का तैयार करना शेयर करना रहा ठीक है जी। देखो मेरा पूरा सफाई कर ठीक है मैं सामान ला दूं वेदर पे आएगा देखो तो कहाँ गया उसके बटन खोल दो, बटन खोल दो ऊपर वाले से। जब ये लगता मरीज को होश हो गया है। जी उस्ताद जी। हाँ जी अभी कड़ी शेप करानी है, इंग्लिश कटिंग करानी है, सियासी कटिंग करानी है, जाति करानी है, शेप करानी है उस्ताद जी, शेप। हाँ जी जी। माइक माइक कंट्रोल करें जी। पानी नहीं बन रहा है लो जी उस्ताद जी। पानी पिलाना तो पानी वाला दूंगा क्रीम को तैयार कर देंगे ठीक है जी। वो तो क्रीम है ना मेरा आ गए उस्ताद जी। क्या है वो आंख में ना जाए, ख्याल करना आंख में ना जाए। निकालो ना उसमें से, क्रीम इसमें है नहीं, तो निकाले ना, निकाल क्यों नहीं रहे ऐसे, आंख में ना जाए, ख्याल करना। ठीक है, थोड़ी सी कपड़ों पे लगा दो, ये उतर जाएगा। हाँ ठीक है। अच्छा तैयार करना तुमको उसका भी देना वो तो सही तरह है ठीक है उस्ताद जी। लाभ भी दे में तो कोई लगता है मैं लाभ देना है। अल्लाह अब मैं बस कपड़ा ला कपड़ा ला
गाना आता है कोई पुराना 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 गाना कोई नए कपड़े को ख्याल से लगे नहीं दूसरा बड़ा लगा है कितने दिन आता है 5 साल ही तो है ठीक है शेप तो कुछ ज्यादा करेगा माइक कंट्रोल करें ख्याल करने लग ही न जाएगा टांगे हलाओ टांगे यूं करो टांगे बस टांगे बस ये ना ये को चल ठीक है पुत्र जी आपका पानी हमारे को साफ कर देना मैं पानी डाल देना इंग्लिश क्रीम है जी पिंक लेडी तो देखो ना सही इंटरनेशनल है यार मम्मा जी का ओए ओए इधर देखो भावने चिट्टा खा दे ले जी टेंशन ना बस आसपास में दादी शेप में लगाए थी ठीक है वो कपड़े इसके अब्बू के भेजा पहले नहीं हो गया एक मिनट आप सुनिए आप एफिशिएंट होने चाहिए तो छोटे बच्चे नहीं होते एक गाने में कहो उड़ी उड़ी जाओ आवाज देना और बोल के जाना है कुछ ना कुछ सच सच ठीक है आप लादी मंगा से हमारे टीम नहीं आते बैठ के सिर्फ यहां फॉलो करो वो जब ड्रीम लगाओगे कहना मेरा यार दिल बड़ा बड़ा सोना बार बार उसको कहो ना ड्रीम लगाओ साथ साथ लगी हुई आप लोगों बेस्ट तो ये मैं क्रीम ला मेरा यार दिलदार बना होना एक बार बार ये दोनों तरफ से आते हैं आप लाली को लाली लाली ला लेना